अगर तुमका खांसी जुकाम जकड़ा कुछ भी हो रहा है, तुम्हारी अम्मा तुमको कड़वा सा सिरप पिला रही है, तो तुमका एक घरेलू नुस्खा बताए दे रहे प्राचीन काल का। सबसे पहले तुम एक अदरक का टुकड़ा लेकर उसका कद्दूकस कर लो। इसके बाद तुम अजवाइन, मेथी, काली मिर्च और अपना जीरा डालकर उसको अपने गैस पे चढ़ाई दो। ये मत भूलना, इसको धीमी आंच पे ही रखना और उसमें थोड़ा सा पानी डाल देना। पानी डालना भूल जाओगी तो सूखा ही जल जाएगा वो। और भैया हमका तो मालूम ही नहीं था कि ये भी चाय के तने के ऊपर उबल कर आ जाता है। इसके बाद तुम उसका चाय के कप में निकाल कर उसमें नींबू निचोड़ देना। इसके बाद ये तुम्हारा कप तैयार हो गया है, अभी का तुम पी लेना, तुम्हारी सारी जकड़न चली जाएगी और अपनी अम्मा के सिरप से भी तुम बच जाओगी। इसके बाद तुमको अपना प्राचीन काल का दूसरा नुस्खा बताए दे रहे हैं, इसमें तुम वापस से पानी डाल लेना, फिर से यूज हो जाएगा ये। भैया चलो अब हमका तुम पीने दो, हम भी चलते हैं, बाय बाय।